दोस्तों, ये हरामी इस बिरयानी में ढेर सारा लाल मिर्च डाल देता है। ये देखकर लड़का कहता है, यार ये बिरयानी लाल कैसे हो गया? और फिर उसको टेस्ट करता है और कहता है, आखिर इतनी मिर्ची आई कहां से? अब मैं उस्ताद को क्या जवाब दूंगा? तभी वहां उस्ताद आकर कहता है, यार कितना टाइम लगाओगे वहां? हमारे दोस्त इंतजार कर रहे हैं। तब ये लड़का कहता है, उस्ताद 5 मिनट में आपका बिरयानी तैयार हो जाएगा। इधर ये हरामी कहता है, आज मैं देखता हूं ये सब कैसे खाते हैं। इधर ये लड़का कहता है, अब तो मुझे कोई आइडिया लगाना पड़ेगा। फिर ये लड़का कहता है, इतना देर क्यों हो रहा है? तब ये कहता है, नायाब चीज बनाने में थोड़ा टाइम लगता है। तब ये लड़का कहता है, सही बात है। फिर ये लड़का बिरयानी लाकर कहता है, लो आपका बिरयानी तैयार है। तब ये कहता है, ये बिरयानी इतना लाल क्यों है? तब लड़का कहता है, आज अमेरिकन रेसिपी बना है। फिर ये कहता है, चलो शुरू करते हैं। तब ये लड़का कहता है, बिरयानी खाने से पहले मेरी एक शर्त है। तब ये लड़का कहता है, जल्दी बताओ। फिर ये लड़का कहता है, जो इस बिरयानी में कमी निकालेगा वो 10,000 का जुर्माना भरेगा। फिर ये सब चुपचाप खाने लगते हैं। लेकिन अब जो हुआ उसके पहले भगवान शंकर का नाम लेकर वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर कमेंट में जय भोलेनाथ